कि जो डिस्क ब्रेक की जो कैप होती है जिसमें मतलब ऑयल भरा होता है, आप उसमें देखना इसमें ऑयल दिखाई देता है गिलास के माध्यम से। अगर उसमें से ऑयल का कलर बिल्कुल रेड या वाइट दिखाई दे रहा है तो समझ लो आपका जो इसमें डिस्क ब्रेक की जो डब्बी जो कैप होती है उसमें ऑयल एकदम सही है और मतलब सही काम कर रहा है। अगर इसका कलर ब्लैक हो जाता है, मतलब पूरी तरह से ख़राब हो जाता है, तो आपको ये जब सर्विस कराएं तो इसको भी, इसके ऑयल को भी चेंज ज़रूर करवाना चाहिए। अगर इसका कलर रेड दिखाई दे रहा है बिल्कुल सही, तो समझ लो ये अभी ऑयल सही है, एकदम परफेक्ट है।